यह है Realme XT और आज हम इसका अनबॉक्सिंग करेंगे और फर्स्ट इंप्रेशन देंगे। तो वीडियो को पूरा देखें और देखिए इसके खास फीचर्स। कैसा है ये फ़ोन हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो पूरा वीडियो देखना ना भूलें। तो दोस्तों, अनबॉक्सिंग करने से पहले इसके किक फीचर्स जो इस बॉक्स पे डिस्प्ले है उसे देख लेते हैं। जैसे Realme XT नंबर 1 क्वालिटी स्मार्टफोन ब्रांड लिखा है और 64 मेगापिक्सल क्वाड कैमरा, वूक फ्लैश चार्ज 3.0 है। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी है। फ़ोन है। सार वैल्यू की बात करें तो सार वैल्यू इसका है 1.4141 हेड के लिए और 0.473 बॉडी के लिए। तो ये ठीक है। और ये वेरिएंट है 64 GB का और पर्ल ब्लू कलर में। तो अब इसे अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं इसके कंटेंट क्या क्या है। तो ये बॉक्स ओपन हो रहा है। वेलकम टू Realme फैमिली। और अंदर इस पे सॉफ्ट केस कवर है, कुछ पेपर वर्क्स हैं। टीपीयू केस अच्छा है। ये रहा फ़ोन। जो देख सकते हैं किस तरह का इसका कलर है, पर्ल ब्लू। तो ये सब कंटेंट आपको बॉक्स में मिलेगा। और बुक चार्जर की बात करते हैं तो ये 5 वोल्ट 4 एम्पियर का है, मतलब 20 वाट का ये फास्ट चार्जर है। और डाटा केबल की बात करें तो ये टाइप सी पोर्ट है। तो और ये बैक केस कवर, सिम इजेक्टर 2। फ़ोन की बात करें तो ये है इसका बैक से, इसमें एक स्टिकर दिया है, उसे निकाल लेते हैं। तो ये देखिए इसका कुछ इस तरीके से लुक है। क्वाड कैमरा है 64 मेगापिक्सल का। फ्रंट से देखेंगे तो ड्रॉप नॉच वाली डिस्प्ले है। चलिए इसको बूट करते हैं। तो फ़ोन का ओवरव्यू कर लेते हैं और देखते हैं इसमें क्या है। तो ऊपर की तरफ प्राइमरी माइक्रोफोन है। नीचे की तरफ बात करें तो 3.5 mm ऑडियो जैक, सेकेंडरी माइक्रोफोन, टाइप सी पोर्ट, स्पीकर ग्रिल। राइट साइड में बात करें तो पावर ऑन ऑफ बटन है। लेफ्ट साइड में देखें तो वॉल्यूम रॉकर है और सिम ट्रे है। तो सिम ट्रे को इजेक्ट करके देखते हैं क्या है। तो डेडिकेटेड सिम स्लॉट है, 2 सिम और एक SD कार्ड यूज़ कर सकते हैं इसमें। चलिए फिंगरप्रिंट को सेटअप कर लेते हैं। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट है, काफ़ी फास्ट लग रहा है। और ये सेटअप हो गया है तो काफ़ी फास्ट लग रहा है। फास्ट एंड एक्यूरेट है। तो चलिए इसके प्रोसेसर के बारे में बात करते हैं। तो प्रोसेसर इसमें स्नैपड्रैगन का 712 वाला प्रोसेसर दिया हुआ है। कलर OS 6.0 पे आता है ये। और 4000 mAh की मिलियम पावर की बैटरी है। और इसका करीब वेट है 183 ग्राम्स, जो ठीक है, काफ़ी हल्का ही है। एंड्रॉयड पाई है। डिवाइस स्टोरेज की बात करें तो इसमें 51.8 GB अवेलेबल है स्टोरेज। ये फर्स्ट टाइम बूट पे शो कर रहा है। और एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच लेवल पे देखें तो जुलाई 5 का दिखा रहा है। देख सकते हैं इसका UI किस तरीके से है। स्मार्ट असिस्टेंट का भी सपोर्ट इसमें है। कैमरे के इंटरफेस के बारे में बात करें तो कैमरा कुछ इस तरह से इसका इंटरफेस मिलता है, जिसमें पोर्ट्रेट, वीडियो मोड, फ़ोटो, पैनोरामा मोड सब है। अल्ट्रा ये 64 मेगापिक्सल है। नाइट स्केप है, पैनोरामा, एक्सपर्ट मोड है, टाइम लैप्स भी है। चलिए अब बैक कवर लगा के देखते हैं इस फ़ोन में कैसा लगता है बैक कवर। तो बैक कवर तो अच्छा लग रहा है, काफ़ी अच्छा ग्रिप मिल रहा है। और अच्छा होगा कि आप बैक कवर यूज़ करें साथ में फ़ोन के। अंततः बेंचमार्क की बात करें तो इसका स्कोर करीब 1,81,000 के पास आ रहा है। तो बहुत बढ़िया स्कोर है। तो पबजी आप इसे हाई ग्राफिक पे आप खेल सकते हैं। सेंसर की बात करें तो सारे सेंसर हैं जो एक फ़ोन में होने चाहिए। लगभग सारे सेंसर हैं। एक्सीलरोमीटर, लाइट सेंसर, ओरिएंटेशन, प्रॉक्सिमिटी सेंसर, जायरोस्कोप,
मैग्नेटिक सेंसर, साउंड सेंसर, सब सारे सेंसर इसमें है। कैमरा ट्यूब पे आगे देखें तो इसमें हार्डवेयर सपोर्ट लेवल फुल है, तो मतलब आप गूगल कैमरा इसमें इंस्टॉल करके अच्छी फ़ोटो ले सकते हैं। रियर कैमरा, फ्रंट कैमरा, सब में हार्डवेयर सपोर्ट लेवल फुल है, तो इसमें आप कैमरा टू एपीआई सपोर्ट है। तो वीडियो क्वालिटी और साउंड क्वालिटी की बात कर लेते हैं, तो देखते हैं कैसा इसका है। ऑडियो क्वालिटी की बात करें तो ये देखिए ऑडियो क्वालिटी है इसकी। तो ये था Realme XT का अनबॉक्सिंग और फर्स्ट इंप्रेशन। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो, हमें ज़रूर कमेंट करके बताएं, और वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, और अपना कीमती समय वीडियो को देने के लिए धन्यवाद।